वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद जलाल और आप देख रहे हैं टेक्निकल एमजे टीवी। दोस्तों, व्हाट्सएप के ऊपर जो कुछ दिनों से मसला चल रहा था तो वो फाइनली ठीक हुआ है। जी हाँ दोस्तों, व्हाट्सएप के ऊपर जो मसला चल रहा था बहुत दिनों के बाद वो सॉल्व हुआ है, फिक्स हुआ है वो मसला यह था कि व्हाट्सएप के ऊपर आप लोग को जो भी मैसेज करता था तो वो आप लोग को नोटिफिकेशन साउंड उस मैसेज का नहीं आता था और ना ही आप लोग को ऊपर आता था कि इस बंदे ने आप लोगों को मैसेज किया है। तब ही आप लोग को पता चलता था जब आप लोग नोटिफिकेशन को नीचे करते थे और वहाँ पर आप लोग को आ जाता था कि इस बंदे ने आप लोगों को मैसेज किया है। तो वहाँ पर आप लोग रीड भी कर सकते हैं और रिप्लाई भी कर सकते हैं। तो वो मसला हल हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, अब आप लोग को जो भी व्हाट्सएप के ऊपर मैसेज करेगा तो उसका नोटिफिकेशन साउंड भी आएगा और इसके अलावा नोटिफिकेशन पॉपअप भी आप लोगों को आएगा। इस बीटा वर्जन को आप लोग इंस्टॉल कर ले, क्योंकि इस बीटा वर्जन में आप लोगों को ये प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा कि आप लोग को जो भी मैसेज करता है उसका नोटिफिकेशन साउंड नहीं आता। तो आप लोग इस बीटा वर्जन को इंस्टॉल कर ले, उसके बाद आप लोग का जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। तो बस ये थी आज की वीडियो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो बिल्कुल वीडियो को लाइक कर दें। चैनल पर न्यू आए हैं तो टेक्निकल एमजे टीवी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं बहुत जल्द, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।